आज हमारी प्यारी टाटा कर्व पूरे 1060 किलोमीटर चलने के बाद फर्स्ट सर्विस के लिए आई है। एक चीज़ जो हर एक टाटा ओनर को करनी चाहिए, जैसे ही आपकी गाड़ी सर्विस सेंटर आए सबसे पहले इसका फ़ोटोग्राफी और डॉक्यूमेंटेशन करवाएं। ये देखिए स्टाफ हमारी गाड़ी की फ़ोटोज़ ले रहे हैं। इन्होंने पहले आउटर बॉडी की फ़ोटोज़ ली ताकि कोई स्क्रैच ना हो। उसके बाद चारों डोर्स खोल के इंटीरियर कुछ अंदर फटा ना हो या कुछ सामान ना रखा हो, और उसके बाद गाड़ी स्टार्ट करके ओडोमीटर एंड देन बोनेट और इंजन एरिया की फ़ोटोज ले रहे हैं। इसके बाद क्या होता है, कैसे सर्विस होती है, ये सब जानने के लिए हमें फॉलो करिए और हम भी आपको समय समय पे अपडेट करते रहेंगे।